क्या तुमने कभी सुना है कि एक पूरे शहर में बीयर की फ्लड आ गई? 1914 में लंदन में एक बड़ा बीयर स्टोरेज टैंक फट गया जिसमें 14 लाख लीटर बीयर थी। बीयर ने गलियों को भर दिया, घर तोड़ दिए और कुछ लोग इसमें डूब गए। आज भी लोग इस इंसिडेंट को बीयर फ्लड के नाम से याद करते हैं। तुम सोचो, अगर तुम वहां होते, क्या तुम बचने की कोशिश करते या बीयर कलेक्ट करते? धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब या लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको पता था कि नहीं।